स्टैंडर्ड फॉरेस्ट स्क्रीन। आज जो है वीडियो रहेगी अपनी ये मोटो मैक्स की पॉलिश के ऊपर। ठीक है, तो फिर शुरू करते हैं। देखते हैं आपको छोटे माइनर स्क्रैचेस जो हैं इससे दूर हो जाते हैं। ये है अपना मोटो मैक्स क्रीम पॉलिश एंड ये है प्रोटेक्टेंट स्प्रे लिखा हुआ है इसमें, पर टायर आयर में मैं यूज़ करता हूँ इसको। ठीक है, तो देखते हैं। ये जैसे कि देख रहे हो हल्के हल्के दाग तो हैं, दाग तो हट जाएंगे। माइनर स्क्रैचेस फोकस कर रहा हूँ, एक सेकंड, शायद दिख जाए। ये छोटे छोटे दिख रहे हैं ना, ये एक ही रहा। ऐसे ये सब छोटे छोटे स्क्रैचेस हैं, हट जाते हैं, हाइड हो जाते हैं। मस्त शाइन मार रहा है। डिफरेंशिएट आप कर ही सकते हो इससे और इससे, ठीक है ना। ये देख सकते हो आप, मतलब दोनों में डिफरेंस देख लो, यहाँ पे और यहाँ पे। यहाँ लगता है मैंने साफ भी नहीं किया अच्छे से। ये मोटो मैक्स की पॉलिश है, बहुत अच्छी लगी मेरे को फ़िलहाल। और जो लिक्विड वाला होता है उसमें प्रॉब्लम होती है, उसमें ये प्रॉब्लम होती है कि वो डस्ट कैच करता है और डस्ट कैच नहीं करता उतना। ठीक है, तो मोटो मैक्स का स्प्रे आप देख सकते हो, ये यहाँ पे ऐसा है ना। और 10 मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया है इसी तरह, इसको लगा के ना साफ़ किया ना कुछ, तो देखो ये पूरा ब्लैक हो चुका है। कैमरा में इतना शो नहीं हो पा रहा होगा, पर रियल में बहुत सही लग रहा है, अच्छा लग रहा है, पूरा क्लीन हो गया।